तो आज एक कहानी सुनेंगे। इसकी कहानी, अरे सुनिए तो। लास्ट को आपको मज़ा नहीं आता तब बोलिएगा, ठीक है। तो मान लीजिए कि आप आपकी स्टडीज के लिए बाहर रह रहे हैं, ठीक है। तो बाहर रहने का मतलब है कि अपना काम खुद करना पड़ेगा, खुद का खाना, खुद का पीना, ठीक है, सब खुद धोना और सारी ज़रूरतें मिला के मज़ा आता है। हाँ, मज़ा भी आता है, वैसे नहीं आएगा। पहले तो आप एंजॉय करते हो और कुछ कुछ दिन ज़्यादा करते हो, अब थोड़ा सा चिढ़ने लगते हो। क्यों? क्योंकि आप बाहर रह रहे हो, तो घर वाले बार बार फोन कर रहे होंगे कि खाना खाया, ठीक हो, पढ़ाई कैसी चल गई। और मान लो, मान लो कि आपको आपके मतलब जो कोर्स कर रहे हो, जो भी पढ़ाई कर रहे हो, उसके बाद आपको इंट्रेंस दे देना है। तो आपको क्या लगेगा कि घर वाले फिक्र कर रहे हैं, ये वो नहीं। आपको लगेगा कि घर पे ना तुमको एकदम प्रेशर कुकर बना के रखा है, चारों ओर ये वो, ठीक है। तो आप बीच में सैंडविच बन जाओगे, ऊपर से ये, ऊपर नीचे से वो, साइड से ये, चारों तरफ से आप सैंडविच देते हो। तो क्या है ना, कभी कभी लगता है कि ये सब कभी कभी टूट सी जाती है, मन नहीं लगे बात नहीं करते किसी से, ये नहीं। हाँ, दोस्त लोग होते हैं, सामने आप कुछ बोल सकते हो, लाइक हाँ थोड़ा बहुत। हम होते हैं ना, हम थोड़े शाय टाइप के होते हैं इंडियन, कि मतलब कुछ लोग होते हैं कि ऐसे हर चीज़ सबको नहीं बोलते, अपनी प्रॉब्लम किसके साथ शेयर नहीं करते, बहुत कम लोग होते हैं। तो ऐसे ही होता है, लाइक अपने खुद के अंदर सब दबा के रखना और क्या किसी का प्रेशर खुद सर पे लेना। तो इससे कितने दिन चलेगा? एक दिन तुम्हें मतलब लगेगा खुद से भरोसा उठ जाए कि तुम हार जाना टाइप, लूज करने टाइप का फीलिंग आएगा। बट कर भी क्या सकते हैं, वैसा तो चल रहा है, तो चलने दे। नहीं तो क्या करें, बस प्रेशर। और ये जो होता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गया कि घर का ये टेंशन डील करना होता है और उसको साइड बाय साइड रख के सॉल्व करना होता है, ठीक है ना। ना कि उसको खुद पे हावी होने दे। डरती तो वो भी थी, लेकिन हार नहीं माना यार, माफ कीजिएगा, बहुत से बड़ा प्रॉब्लम है। तो ये जो स्टोरी है, एक दोस्त की स्टोरी, जिससे हम कुछ दिन पहले ही मिले। ऐसा नहीं है कि लेट मिले तो क्या हुआ, लेकिन जितने भी दिन से हम जानते हैं, बहुत जाना उनके बारे में। तो आप जब बाहर रह रहे हो किसी जगह पे, तो घर का कोई नहीं होता, सब चीज़ खुद करना पड़ता है। फिर फैमिली के अलग टेंशन, पढ़ाई के अलग, फिर आगे जो जॉब वगैरह उसका टेंशन अलग। इस सब है ना, मतलब कहीं ना कहीं से आपको कमज़ोर बन गया है। उसके बावजूद आपको लड़ना, तुम्हें उनसे मिला, थोड़ा थोड़ा जाना कि जैसे सब होता है। मैं आज तक नहीं रहा बाहर, इसलिए सब मुझे बोलते हैं कि तुझे नहीं पता स्ट्रगल क्या होता है। हाँ, ये बोल सकते हो कि वो चीज़ मैंने एक्सपीरियंस नहीं की, लेकिन स्ट्रगल सब कर रहे हैं आजकल। एक बच्चे से देख लो, बच्चों का बैग देखा है कितना बड़ा होता है। एनीवेज, तो ये बच्चे से शुरू होके एक एडल्ट की बात हो गई या एक बुजुर्ग की बात हो गई, स्ट्रगल सबके लाइफ में हो रहे हैं। सब अपनी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ कर रहे हैं, कहीं पे मतलब खुशी मिल रही है तो कहीं पे थोड़ा गम होता है, लेकिन फिर भी हम उसके साथ चलते हैं। हम लोग सोच रहे होंगे कि ये सब क्यों बोल रहे हो, क्योंकि ये चीज़ मैंने आज तक एक्सपीरियंस नहीं की थी कि नहीं ऐसा ऐसा होता है। मैंने बस सुना था दोस्त लोगों से कि हाँ, घर से आके रह रहे हैं और बढ़िया कॉलेज वगैरह चल रहा है, पढ़ाई चल रही है, खाना पीना हॉस्टल में मिल जाता है, अगर मिस कर रहे हो तो थोड़ा बहुत खुद बना लेते हैं, थोड़ा बहुत दोस्त लोग मिलके बना देते हैं। लेकिन कभी ऐसे अकेले रहने का एक्सपीरियंस ना मुझे नहीं होता। यही बात है कि यही लाइफ है, कि आगे भी लाइफ पड़ी है। इससे सबसे गुस्सा होके कि अपने अंदर वो सब जो क्या फ्रस्ट्रेशन को दबा के रखे, ज़्यादा कुछ नहीं होगा, बस खुद का ही बुरा होगा। लाइफ कैसे जियोगे यार, ना
डर डर के रहोगे प्रॉब्लम से, थोड़ा लड़ो उनसे। कल ये सिलसिला शायद खत्म हो रहा है, कल बोल रही है, आज बोल दो शायद, हाँ आज ही ठीक है, आज ये सिलसिला खत्म हो रहा है। कहीं 2 साल पहले शुरू हुआ था और आज खत्म हो रहा है। खत्म हो रहा है मतलब ये नहीं, आपका जर्नी एक दूसरा मोड़ ले रही है, तो आगे देख लीजिए। आपकी लाइफ है, आपको ही जीनी पड़ेगी। और हाँ, एक और बात, लास्ट चीज बोलना भूल गया। घर जा रही हो, ठीक है, देश छोड़ के बाहर नहीं, आतंकवादी नहीं होती, याद रखना, भूलना मत। फिर मिलेंगे किसी दिन, और जाते जाते